हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल हेल्दी लाइफ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका दोस्त, आपका मेजबान डॉक्टर अकबर हुसैन साहिल। बात करेंगे सूखी खांसी के बारे में। आपको सूखी खांसी बहुत टाइम से है, सिरप भी ले चुके हैं, मेडिसिन भी ले चुके हैं, इतना खांसते हैं, खुद तो परेशान होते ही हैं, दूसरों को भी परेशान कर देते हैं। तो आप जानना चाहते हैं आयुर्वेद की तरफ, तो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही शानदार देसी रेसिपी, देसी घरेलू नुस्खा, बहुत ही शानदार नुस्खा है। इसे आप 2-3 दिन इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही शानदार आराम पाएंगे। आप क्या करेंगे, काली मिर्च लेंगे 10 ग्राम और काला नमक लेंगे 10 ग्राम, अजवाइन लेंगे 40 ग्राम, हरी इलायची लेंगे छोटी वाली 5 ग्राम, अदरक लेंगे 30 ग्राम। इसे आपस में मिक्स कर लेंगे और पानी लेंगे 100 ग्राम और 50 ग्राम गुड़ लेंगे। उस पानी में डालने के बाद उसे थोड़ा गर्म करेंगे, इतना गर्म करेंगे जो गुड़ है आपका वो उसमें घुल जाए, डिजोल्व हो जाए, मिल जाए, उसका घोल तैयार हो जाए। उसके बाद जो सारा सामान था वो भी उसमें डाल देंगे, उसे थोड़ी देर पका लेंगे। उसे पकाने के बाद आप एक बॉक्स में कर लेंगे ठंडा करने के बाद, और सुबह शाम 1 चम्मच इस्तेमाल करेंगे। 3 दिन में ही आपकी खांसी का सफाया हो जाएगा। आपको बहुत ही शानदार आराम मिलेगा सूखी खांसी से।